कि इसका इंजन से साउंड आ रहा है, बहुत अजीब सा एक साउंड आ रहा है। तो काफ़ी लोगों को ये पता होता है कि वो साउंड किस चीज़ की है, पर काफ़ी लोग ऐसे हैं जिन्हें ये पता ही नहीं होता। जैसे कि कस्टमर हमारे पास आए और कह रहे हैं कि इसका इंजन में बहुत ही ज़्यादा साउंड है। तो पहले हम आपको इस बाइक का साउंड है वो सुनाएंगे। और बाइक ज़्यादा कुछ चली हुई नहीं है, बाइक कुल 17,000 किलोमीटर कुल रन हुई है। और मैं इसमें पहले साउंड आपको सुनाऊंगा। तो हम स्टार्ट करेंगे बाइक को, क्योंकि भी इसका जाम चल रहा है। यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे। स्टार्ट हुई बाइक और यहाँ पे आया साउंड, ये तो सबसे पहले इसमें हम इंजन ऑयल ड्रेन करेंगे। दूसरा इसका साइलेंसर ओपन करना होगा। फिर इसका ये चैम्बर हमें ओपन करके देखना होगा किस चीज़ की इस इंजन में साउंड है, और प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करेंगे। दोस्तों, मैंने इस बाइक का क्लच चैम्बर है ये ओपन कर लिया है। और इसमें हम देखेंगे तो ये इसका बैलेंसर है, और ये इसे वेट भी बोलते हैं, क्रैंक सॉफ्ट का वेट है ये। तो ये इसका खुला हुआ है, और इसी का इस बाइक का इंजन में साउंड था। तो ये इस तरीके से एक खुला हुआ है, और यहाँ पे इस तरीके से ये कट भी गया है। और ये बैलेंसर है, ये टकरा रहा था कहाँ पे, ये चैम्बर पे। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे भी कट गया है। और ये इसका यहाँ पे एक लाक रखा हुआ है, लाक कटने की वजह से ये प्रॉब्लम आती है। दोस्तों, आपके पास में बजाज CT 100 विदाउट सेल्फ बाइक है, और अचानक से इंजन में इस तरीके से साउंड आता है, तो आपको एक बार ये चैम्बर RH कवर है, ये क्लच चैम्बर, इसे ओपन कराकर आपको चेकआउट कराना है। कई बार होता है कि ये बैलेंसर खुल जाता है और ये भारी होता है, जिसके चलते ये सारे कुछ इधर चैम्बर में टकराता है, उसी का साउंड रहता है। ये पूरा इधर टकराया है ये, और यहाँ पे क्लच हाउजिंग है, इसमें भी टकराया है ये, और ये खुल जाता है। उस समय बाइक में किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं आती, ना ही ब्लैक स्मोकिंग, ना वाइट स्मोकिंग, ना ही गियर लगाने में दिक्कत, ना ही स्टार्टिंग में दिक्कत। सिर्फ बाइक में इंजन से जो है बहुत ही ज़्यादा साउंड रहता है, एक घड़ करके जो है साउंड होता है, बाकी और कुछ प्रॉब्लम नहीं आती है। तो काफ़ी लोग घबरा जाते हैं। तो इसमें सिंपल सा तरीका है, ऐसे ये कटा वाला जो एरिया है इसे हम फेस करेंगे, और यहाँ पे इसका की, ये मैग्नेट में भी ये की लगता है। तो ये की है लॉक पिन, इसे हम यहाँ पे नया वाला इसमें फिटिंग करेंगे और इसे टाइट कर देंगे। इसमें ये 3 स्क्रू ओपन होगा, और उसके बाद इसके अंदर अभी यहाँ का क्रैंकेस का नट होगा, इसे हम टाइट कर देंगे। दोस्तों, हमने बाइक पूरी रेडी कर दी है, ओके हो गई बाइक, सारा कुछ इसमें टाइट हो गया है। साइलेंसर, इंजन ऑयल भी हमने डाल दी है, और स्टार्ट करके हम आपको इंजन का साउंड सुना दें। तो स्टार्ट करें भाई, इग्निशन ऑन करके। कोई भी इसमें साउंड नहीं है इंजन में।
तो कई कई बार ऐसा होता है दोस्त कि आपको बाइक के बारे में कंप्लीट जानकारी नहीं होती, तो इंजन से कोई भी सा नॉइज़ आता है, साउंड आता है, तो आप घबरा जाते हैं। और इस बाइक के साथ यही केस था। कस्टमर किसी मैकेनिक से पूछे थे कि यार इसमें क्या चीज़ का साउंड है, कैसा है, कितने का खर्च आएगा। तो मैं कहना नहीं चाहता, पर मैकेनिक 2500 रुपये ले दे के इसमें खर्च बताया था, ये वो करके। तो इजी स्टेप था, चेक करने का तरीका भी सरल था और प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने का भी तरीका इजी था। तो ठीक है दोस्त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।